नमस्कार, हॉट एंड स्वीट किचन में आपका स्वागत है। मैं कंचन मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ घर में मौजूद चीजों के साथ तैयार हुआ हमारा पैनकेक। हमारे बच्चे, हस्बैंड्स कभी भी जो वेजिटेबल्स बोलो वो नहीं खाना चाहते हैं। आज हम लेकर आए हैं वेजिटेबल्स के साथ बिना तेल से बनने वाला बहुत हेल्दी, बहुत टेस्टी डिश। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना और देखते हैं कि हमें इसमें किस किस चीज की जरूरत पड़ेगी। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, तो फिर बनाना तैयार करते हैं हम पैनकेक। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको हम बनाना। हम एक बाउल ले लेंगे और बाउल में हम स्टार्ट करेंगे बनाना। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे 4 टेबल स्पून आटा। आप ज्यादा भी कर सकते हैं जैसे आपकी फैमिली हो। मेरी फैमिली छोटी है तो मैं थोड़ा कम ही इस्तेमाल करूंगी। 1 चम्मच हमारा बेसन है, 1 चम्मच हमने इसमें सूजी का इस्तेमाल किया है। ये हमारा पंपकिन है। नॉर्मली बच्चे क्या, हस्बैंड क्या, कोई भी नहीं खाता है। तो आज मैं बच्चों और हस्बैंड को बहुत सारी वेजिटेबल्स खिलाने वाली हूँ इस पैनकेक के थ्रू। ये हमारा ग्रेटेड आलू है। ये एक आलू हमने बड़ा ग्रेट किया हुआ है और अच्छे से इसको हमने धो लिया है। ये लौकी है। मेरे हस्बैंड और मेरा बेटा तो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं लौकी। मुझे लगता है कि किसी के हस्बैंड और बच्चे नहीं खाते हैं। आइए इसमें कुछ मसाले हम डालेंगे। इसमें हम थोड़ी सी लाल मिर्ची डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, जैसे आपकी फैमिली खाती है। मेरे हस्बैंड और मेरा बच्चा थोड़ी खाते हैं। थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे, पिंच ऑफ हम गरम मसाला डालेंगे। बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं करेंगे। थोड़ा सा हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे टेस्ट खट्टा करने को, और हम इसमें डालेंगे नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। थोड़ी सी कसूरी मेथी हम तेल में क्रश करके डालेंगे। आप लोग जानते हैं कि आप कसूरी मेथी हथेली से क्रश करके डालने से टेस्ट बहुत अच्छा होता है। चलिए फ्रेंड्स, हमारी सारी चीजें पड़ चुकी है। तो आइए बैटर एक बार देखते हैं। बैटर में मैं बनाने के लिए यूज कर रही हूँ छाछ। इस छाछ से बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी हमारा चीला बनके तैयार होता है, पैनकेक बनके तैयार होता है। नॉर्मली चीला, पैनकेक आप कुछ भी कह सकते हैं। अभी ये बहुत गाढ़ा है, थोड़ा सा पानी डालते हैं इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बैटर तैयार है और ये इसकी कंसिस्टेंसी है। अब इसे हम 10 मिनट को रेस्ट के लिए रखेंगे, क्योंकि हमने इसमें जो सूजी डाली है वो सूजी भी एक बार फर्मेंट हो जाए। तो चलिए इसको 10 मिनट बाद हम स्टार्ट करते हैं। तब हम तवा जो है गैस पे रख देते हैं और गैस को सिम पे स्टार्ट करते हैं ताकि तवा हमारा गर्म हो जाएगा और फिर हम इसको सेकना स्टार्ट करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, हल्का सा हम अपने तवे पे ऑयल ग्रीस कर लेते हैं। हल्के से ऑयल से ही हमारा काम हो जाएगा। ऑयली नहीं बनाना है, हेल्दी बनाना। और ये हस्बैंड को नहीं है कि हमने इसमें सारी चीजों का इस्तेमाल किया है। अच्छे से इसको फैला लेंगे ताकि ये पतला क्रंची बने। आप अगर ज्यादा क्रंची करना चाहते हैं तो आप इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं, या चाहे तो थोड़ा सा अरारोट भी डाल सकते हैं। मेरे को ज्यादा क्रंची पसंद नहीं है, इसलिए मैंने इसको किसी भी चीज का इस तरह का इस्तेमाल नहीं किया। चलिए तब इसको सिम पे सेकेंगे अच्छे से, और ऑयल हम इससे ज्यादा नहीं लगाएंगे। इतने ऑयल में हमारे ये पैनकेक्स तैयार हो जाएंगे। तो नॉन ऑयली, हेल्दी और टेस्टी। फ्रेंड्स, 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। हम इसको एक बार पलट के देखते हैं कि ये हमारे सीखे इस साइड से भी हम दोनों तरफ से गोल्डन, बल्कि मैं तो एक क्रंची खाना चाहें तो ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है हमारे पैनकेक। देखिए कितना प्यारा कलर है इसका। आप कभी सोच भी नहीं सकते थे कि आप हस्बैंड को, बच्चों को काशीफल खिलाएं। पंपकिन, मेरा बेटा और हस्बैंड को पंपकिन के नाम से। चलिए इनको साइड से, चलिए फ्रेंड्स एक बार पलट के हम चेक करते हैं पैनकेक्स कैसे तैयार हुए हैं। ये देखिए, ये सीखेंगे। इसमें सिर्फ थोड़ा सा लगेगा क्योंकि जितनी हम सिम पे बनाएंगे इसको उतने अच्छे और क्रंची बनेगी। चलिए इसको एक बार पलट देते हैं और इसको सिम
देखिए फ्रेंड्स, हमारे पैनकेक तैयार है। अब आइए प्लेटिंग करते हैं और फिर टेस्ट करते हैं। चलिए प्लेटिंग। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी प्लेट तैयार हो चुकी है। देखिए इसको एक बार पास से देखते हैं। आप चटनी, सॉस, मेयोनी या जिस चीज़ के साथ आप टेस्ट करना चाहें उसको आप खा सकते हैं। तो मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय श्री श्याम।